दोस्तों, आज मैं आपको दुनिया के 5 सबसे खतरनाक पालतू जानवर दिखाने जा रहा हूं, जिन्हें लोग बिना किसी डर के अपने घर में लाने की भूल करते हैं और फिर अपनी जान गंवा देते हैं। टिम्बर वुल्व्स। कुछ लोग घर में कुत्ता पालते हैं, लेकिन कुछ लोगों का मन इससे ज्यादा करता है। इसीलिए आज के समय में अमेरिका जैसी जगहों पर भेड़ियों को पालतू बनाकर रखना लोगों की पसंद बनता जा रहा है। हालांकि भेड़ियों को घर में रखना कमजोर दिल वालों की बस की बात नहीं। इसीलिए अगर आप इन्हें पालतू बनाने में सक्षम हो तो भी मैं आपको इन्हें घर में रखने की सलाह नहीं दूंगा, क्योंकि ये इंसानों पर कभी भी हमला कर सकते हैं। हायना। इस जानवर को हम लोग लकड़बग्घे के नाम से भी जानते हैं, जिसे नाइजीरिया जैसी जगहों पर पालतू बनाकर रखा जाता है ताकि ये उनसे लोगों को करतब दिखाकर उनका एंटरटेनमेंट कर सके और कुछ पैसे कमा सके। ये जानवर इतना खतरनाक होता है कि अगर झुंड में किसी शेर पर हमला करे तो उसे आसानी से मारकर खा सकता है। मॉनिटर लिजार्ड। दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जो इस छिपकली के बारे में जाने बगैर इसे घर में रखने की हिम्मत करते हैं, जिसके पंजे इतने नुकीले होते हैं कि वो आपकी स्किन को चीर सकते हैं और इसके जबड़ों में बैक्टीरिया मौजूद होता है, जिससे आपको खतरनाक इन्फेक्शन हो सकता है। वैसे अब तक इस जीव की वजह से एक व्यक्ति की मौत हो चुकी है, जिसके बावजूद लोग बिना खतरे को जाने इसे अपने घर में ले आते हैं, जो उन्हें और उनके परिवार के लिए काफी खतरनाक हो सकता है। बॉबकैट्स। जंगलों में रहने वाली ये बिल्ली घर में रहने वाली बिल्लियों से काफी खतरनाक होती है, जो दूसरी बिल्लियों के जैसे अपने मालिक पर निर्भर नहीं होती, बल्कि वो अपना खाना खुद शिकार करके ढूंढ लेती है। इन्हें पालने का सही तरीका ये है कि इन्हें इनके जन्म के पहले दिन से पालना होता है। इसके बाद भी इसकी कोई गारंटी नहीं कि वो बड़ी होकर आपकी वफादार होगी, क्योंकि कई बार इस जानवर ने अपने मालिकों को मारने की कोशिश की और कुछ ने तो अपने साथ वाले जानवर को मारकर खा लिया। लोयन। दुबई जैसी जगहों पर शेर को पालतू बनाकर रखना अमीरों का शौक माना जाता है, लेकिन अगर आप ऐसा करने की सोच रहे हो तो ये आपकी सबसे बड़ी भूल हो सकती है, क्योंकि ये जंगल का सबसे खतरनाक और गुस्सैल जानवर में से एक है, जो अपने मालिक को भी मार सकता है। ऐसा ही माइकल के साथ हुआ, जिसे बचपन से पाले हुए शेर ने ही जान से मार दिया था। दोस्तों, मुझे इस वीडियो को बनाने में काफी समय लगा, पर आपको इसे लाइक करने में सिर्फ 1 सेकंड लगेगा। इसीलिए वीडियो को जरूर लाइक कर दें और वीडियो के नीचे एक लाल बटन है, उस पर क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें।